नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर। आज मैं आपको केले से मिलने वाले कुछ बेहतरीन स्वास्थ्य लाभों के बारे में बताने वाली हूँ। दोस्तों, केला यानी कि बनाना हमारी सेहत के लिए बहुत ही ज़्यादा लाभकारी माना जाता है। केले में कुछ पोषक तत्व और यौगिक होते हैं जैसे कि कार्बोहाइड्रेट्स, विटामिन ए, सी और बी6, लोहा, फास्फोरस, कैल्शियम, मैग्नीशियम, जिंक, सोडियम, पोटेशियम और प्राकृतिक शर्करा जैसे कि सुक्रोज, फ्रुक्टोज और ग्लूकोज। यह सब केले को एक सुपर फूड बनाते हैं जो एक स्वस्थ दैनिक आहार का एक अभिन्न हिस्सा होता है। तो आइए आज मैं आपको विस्तार से बताती हूँ कि आपको इसका सेवन करने से क्या-क्या फायदे मिल सकते हैं। इसकी जानकारी जानने से पहले सबसे पहले तो एक निवेदन उन लोगों से करना चाहूंगी जो आज पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं। कृपया सब्सक्राइब का बटन दबाकर हमारी सदस्यता को जरूर ले लें ताकि आप हमसे जुड़े रहें, हमारे द्वारा दी गई जानकारी को रोज देख पाएं और उनसे फायदे बिठा सकें। दोस्तों, जैसे अगर आपको चोट लग गई है और उसमें से खून निकल रहा है तो उसके लिए आप केले का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसे इस्तेमाल करने के लिए केले के डांड यानी कि डंठल जहां पर केले जुड़े रहते हैं उसको पीसकर उसका रस निकाल लीजिए दोस्तों, और फिर उस रस को अपनी चोट वाली जगह पर लगाइए। इससे रक्तस्राव भी बंद हो जाएगा और घाव में मवाद भी नहीं पड़ेगा दोस्तों। साथ ही चोट का घाव भी बहुत ही जल्दी ठीक हो जाएगा। इसके अलावा दोस्तों, आप हर प्रकार की खांसी से छुटकारा पाने के लिए भी केले का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके लिए एक पत्ता केले का लेकर छोटे छोटे टुकड़े करके तवे पर रखकर सेक लीजिए इसे अच्छे से। ऊपर से तवे को किसी थाली से ढक दीजिए जिससे पत्तों से उठ रही जो भाप है, धुआं थाली पर जम जाए, बाहर नहीं निकल पाए। दोस्तों, जब पत्ते अच्छी तरह से जल जाएं तो इन्हें पीस कर इसकी राख बना लीजिए और फिर उस राख को ढकी हुई थाली में डालकर रगड़ लीजिए जिससे कि थाली पर जमा कालापन राख में भी मिल जाए। अब यह 1 ग्राम एक पतासे या फिर दूध की मलाई पर रखकर खाइए दोस्तों। इससे आपकी हर प्रकार की खांसी, कुकर खांसी भी ठीक हो जाएगी। तो दोस्तों, आपको हमारे द्वारा दी गई यह जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और आपको आज की जानकारी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। अपना कीमती समय देने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।